आपके सामने सर्दी और कोरोना दोनों से बचने के लिए रामबाण उपाय शेयर करना चाहती हूँ, जो मैंने अपने घर व फ्रेंड्स आसपास सभी के साथ शेयर किया है। तो इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा आया है और उन सभी के बोलने पर मैंने सोचा ये सब आपके साथ भी मैं शेयर करूँ। बहुत सी बीमारियों से बचने के लिए हमारे किचन में ही होती हैं चीज़ें, लेकिन हमें उन सब का यूज़ करना नहीं आता, जैसे कि काली मिर्च, दालचीनी, तेज़पत्ता, अजवाइन, सौंठ, गुलैटी, बड़ी इलायची मैंने पीस के एक पाउडर बना लिया है, जिसको हम 3 से 4 महीने हम यूज़ कर सकते हैं। बार बार हमें पीसने की, उसको मिक्स करने की ज़रूरत नहीं होती। एक गिलास पानी लेना आपको, बड़े वाला। 3 से 4 पत्ते तुलसी के, थोड़ी सी कच्ची हल्दी, बिल्कुल छोटा सा पीस अदरक का, बिल्कुल एक चुटकी उसी पेस्ट की जो चीजें मैंने आपको बताई थी उस पाउडर की। इसको अच्छे से बॉईल होने दें, 4 से 5 मिनट के लिए ढककर बॉईल होने दें। हाफ टी स्पून चीनी ऐड करें, क्योंकि बच्चों को ये थोड़ा सा कड़वा लगता है। थोड़ा सा टेस्ट लाने के लिए इसमें चीनी ऐड करें। चेक करते हैं कि हमारा गाढ़ा बनकर तैयार हुआ है नहीं। अब ये गाढ़ा बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। बिल्कुल लास्ट स्टेज में हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। हाई बीपी वाले इसमें नमक ऐड ना करें और शुगर वाले चीनी को अवॉइड कर दें। अब आप देख सकते हैं जो मैंने 1 गिलास पानी डाला था उसका हाफ गिलास वाटर ये रह गया है। देखो इतनी क्वांटिटी। इसके अच्छे रिजल्ट के लिए रात को सोते टाइम इसका